इंटरमीडिएट मैथ्स 1B डिफरेंशिएशन लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस. इन डिफरेंशिएशन द नेक्स्ट लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन इज फाइंड द डेरिवेटिव ऑफ एक्स पावर टैन एक्स प्लस साइन एक्स होल पावर कॉस एक्स. इन दिस पर्टिकुलर प्रॉब्लम यू हैव ए फंक्शन पावर ऑफ अनदर फंक्शन. So in this type of functions, you have to apply log. This is a function and the power is also function. So please make a note that in these type of questions, you have to apply log on both sides. Let us take the question. I have taken y is equal to x power tan x plus sin x whole power cos x. Now this will be u and this will be v. So let u is equal to x power tan x and v is equal to sin x whole power cos x. After taking u v, let us write y is equal to, this is u and this is v. Y is equal to u plus v. Now differentiating with respect to x, on both sides, so what would you get? Dy by dx is equal to du by dx plus dv by dx. Now first let us find what is du by dx and then dv by dx, then just add both, you will get your final answer. So starting with u, what is u? Take this u value. In the next page, I am taking u value. U is equal to x power tan x. Applying logs on both sides, log u is equal to log x power tan x. Use this formula, log a power m is equal to m log a. This power will come down. So here, log u is equal to tan x will come down. This tan x will come down. So what happens? Tan x into log x. Now tan x into log x is in the form of uv. What is du by dx, d by dx of uv? What is d by dx of uv? U. D by dx v plus v d by dx u. So apply here, differentiating with respect to x. So log u differentiation is 1 by u, u differentiation is du by dx. Log u ka differentiation 1 by u hai, u ka du by dx hai. Yahan par uv formula, ye u hai, ye v hai. To formula apply karenge. First aapko u likhna hai, u bole to tan x likhna hai. Differentiate v. v यहां पर log x है, फिर log x लिखना है, differentiate u, u क्या है? tan x. So समझ में आया आपको? u d by dx v, v d by dx u.
सो एग्जैक्ट फॉर्मूला यूज करें नेक्स्ट स्टेप में, ध्यान से देखिए. du by dx is equal to u transpose हो जाता, u transpose होके tan x, log x का डिफरेंशिएशन 1 by x, log x tan x का डिफरेंशिएशन secant square x. तो यहां पर tan x का डिफरेंशिएशन secant square x है, log x का डिफरेंशिएशन 1 by x है. नाउ यू कैन सब्स्टिट्यूट u वैल्यू, u का वैल्यू आप सब्स्टिट्यूट कर दीजिए. यहां पर है ना u, क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया था ना, u ऊपर आ गया, u u का वैल्यू यहां लिख दीजिए. क्या है u का वैल्यू? u का वैल्यू x पावर tan x. सो du by dx इज इक्वल टू, यहां देखिए du by dx इज इक्वल टू u का वैल्यू, यहां से ले रहा हूं मैं u का वैल्यू x पावर tan x ब्रैकेट क्लोज्ड tan x इंटू 1 tan x बाय डिनोमिनेटर में x, क्योंकि यहां पर 1 इमेजिन करना, 1 इंटू x, 1 इंटू x इज x. यहां पर आपको log x इंटू सेकेंड स्क्वायर x, ये है du बाय dx. ओके, एक पार्ट कंप्लीट कर दिए, du बाय dx हो गया. अब dv बाय dx मालूम करना है, तो v वैल्यू लेंगे नेक्स्ट पेज में. v वैल्यू इज साइन x होल पावर cos x, इसका डिफरेंशिएशन स्टार्ट करेंगे, साइन x होल पावर cos x. फंक्शन के ऊपर और एक फंक्शन है, तो लॉग अप्लाई करना, पहले लॉग अप्लाई करेंगे दोनों साइड. लॉग v इज इक्वल टू लॉग साइन x होल पावर cos x. ये फॉर्मूला बता रहा कि लॉग a पावर m होगा m log a, जो भी पावर है वो सामने आ जाएगा. तो यहां पर पावर cos x है, तो क्या होना चाहिए? log v इज इक्वल टू cos x log sin x. तो इस तरह पावर आप सामने लिख सकते हैं. अब ये u v फॉर्मूला में है, तो u v फॉर्मूला में आपको u d by dx v, v d by dx u लेना है. तो आप डिफरेंशिएशन स्टार्ट करेंगे. सो यहां पर डिफरेंशिएटिंग विथ रेस्पेक्ट टू एक्स ऑन बोथ साइड्स. सो व्हाट हैपेंस? इसका डिफरेंशिएशन लॉग v का डिफरेंशिएशन 1 बाय v, v का डिफरेंशिएशन dv बाय dx. यहां u cos x है, डिफरेंशिएशन ऑफ v log sin x है, फिर v log sin x है, डिफरेंशिएशन ऑफ u, u क्या है? cos x है. तो uv फॉर्म अप्लाई करने के बाद अब आप डिफरेंशिएशन करिए. v क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आपको we will go up, dv by dx will remain, that's what we want, we will go up. Now cos x log sin x होगा 1 by sin x, और आपको डिफरेंशिएट करना पड़ता sin x को, प्लस यहां तक आ गया, log sin x as it is लिखो, cos x का डिफरेंशिएशन
माइनस साइन एक्स है, कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स है. सो लेट अस गो टू द नेक्स्ट स्टेप. लेफ्ट हैंड साइड में आपको डी वी बाई डी एक्स बचा हुआ है, राइट हैंड साइड में पहले v का वैल्यू लिखेंगे. यहां से ले सकते हैं आप v का वैल्यू क्या है, साइन एक्स होल पावर कॉस एक्स, साइन एक्स होल पावर कॉस एक्स, ब्रैकेट के अंदर आपको कॉस एक्स बाई साइन एक्स, कॉस बाई साइन कॉट एक्स हो जाता, कॉट एक्स और डिफरेंशिएशन ऑफ साइन एक्स. डिफरेंशिएशन ऑफ साइन एक्स क्या होगा, कॉस एक्स. यहां पर ध्यान से देखिए, प्लस इंटू माइनस होगा माइनस, और लॉग एक्स साइन एक्स, यानी तो लॉग एक्स लॉग साइन एक्स इंटू साइन एक्स, आप ऐसा सेपरेटली लिख सकते हैं. ओके, तो आपको डी वी बाई डी एक्स भी आ गया. अभी आपको ये फर्स्ट इक्वेशन के पास जाना है, डी वाई बाई डी एक्स होना बोले तो डी यू बाई डी एक्स को और डी वी बाई डी एक्स को ऐड करना है, तो वही करेंगे अपन लास्ट स्टेप में. इफ यू वांट डी वाई बाई डी एक्स, यू शुड ऐड डी यू बाई डी एक्स and dv by dx. Now take du by dx. Previous page में आपको du by dx आया था, वो लिखिए. ये है आपका du by dx, ये total लिखिए. x power tan x bracket, x power tan x bracket के अंदर क्या है एक बार चेक करिए, tan x by x log x secant square x, tan x by x plus log x into secant square x, ये है du by dx. अब dv by dx आपका सामने यहां पर है, इसको भी अपन लिख देंगे. यहां पर लिख रहा हूं मैं साइन एक्स होल पावर कॉस एक्स, कॉट एक्स कॉस एक्स माइनस लॉग साइन एक्स इंटू साइन एक्स. सो दिस इज डी यू, ये है डी यू बाई डी एक्स, ये है डी वी बाई डी एक्स. सो फाइनल आंसर आपको मिल गया, यही है डी वाई बाई डी एक्स. Please note down.